अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हमारे पास ये एक 14 इंच का LG का टीवी है। इसमें फ़ॉल्ट ये है कि इसकी जो ऑडियो है, जब हम टीवी की ऑडियो रिमोट से म्यूट करते हैं तो इसकी जो आवाज़ है ये फिर भी आती रहती है और थोड़ी देर चलने के बाद ये किड़ की आवाज़ देना शुरू कर देता है। तो अब इसकी आवाज़ मैंने रिसीवर की तरफ से म्यूट की हुई है। तो इस टीवी हमारे में ये दो फॉल्ट है, तो आज हमने इसके ये दो फॉल्ट क्लियर करने हैं। तो अब मैं आपको इसका जो फॉल्ट है वो चेक करा देता हूँ। लाहौर शहर में ऐसी कोई जगह नहीं है गिने चुने। तो अब इसकी आवाज़ आ रही है। तो अब मैंने इसकी टीवी के रिमोट की तरफ से इसको आवाज़ को म्यूट करना है। तो ये आप देख सकते हैं अब भी इसकी आवाज़ आ रही है, हालांकि इसकी आवाज़ बंद हो जानी चाहिए थी। तो अभी भी इसकी आवाज़ आ रही है। एक इसको ये फॉल्ट है और दूसरा चंद मिनट चलने के बाद ये किड़ की आवाज़ देना शुरू कर देगा। तो अब हम टीवी को ओपन करते हैं और फिर देखते हैं कि इसकी कौन सी चीज़ ख़राब है। मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सिर अली खोखर और आप देख रहे हैं अमीर टीवी। जिन दोस्तों ने अभी तक अमीर टीवी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को दबा दें ताकि हर इस तरह की आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। टीवी को मैंने ओपन कर दिया है जी, और इसकी जो किड़ के लिए जो मुझे फॉल्ट नज़र आया है, एक तो इसका जो ये किड़ कर रहा है वो इसके लिए कर रहा है कि इसके ये जो दो पॉइंट हैं ये आपस में मिला दिए गए हैं। ठीक है जी, ये मैं आपको थोड़ा सा जूम भी करके दिखा देता हूँ। ठीक है जी, तो ये पॉइंट इसके आपस में मिला दिए गए हैं, जिसकी वजह से ये हमारा टीवी किड़ कर रहा है। एक और दूसरा, जो हमारा टीवी म्यूट करने के बावजूद भी आवाज़ को ओपन रखता है, तो उसके लिए हमारा ये जो आईसी होता है ये मिक्सिंग का काम करता है, क्योंकि इस आईसी की तरफ से इसको आवाज़ मिलती है और ये मिक्स करके आगे हमारे आईसी को भी देता है और इस आईसी को भी इसके ये पॉइंट जाते हैं। ठीक है जी, तो इसके लिए अब हमने ये वाला जो इसका आईसी है इसको हमने चेंज कर देना है और इंशाअल्लाह इसका जो ऑडियो का फॉल्ट है वो हमारा इंशाअल्लाह क्लियर हो जाएगा। और ये आईसी है हमारा LV 1116N। ठीक है जी, ये 046 वाला रिसीवर टीवी है। ठीक है जी, तो अब हम इस आईसी को ओपन करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं जो आईसी की पिनें थे वो मैंने सभी ओपन कर दी हैं। तो अब हम आईसी को ओपन करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इसका आईसी मैंने ओपन कर लिया है। और जो इसकी पिनें आपस में मिला दी गई थी उनकी वजह से भी ये हमारा जो टीवी है ये म्यूट जो आवाज़ नहीं करते हैं वो भी फॉल्ट आ जाता है, तो ये आवाज़ छोड़ भी जाता था। ठीक है जी, तो ये अब मैंने इसमें से निकाला है और अब वो मेरे पास एक ये है आईसी। तो अब हम ये लगाएंगे। ये मैंने एक किट से निकाला है और इंशाल्लाह हमारा ऑडियो का जो फॉल्ट है वो क्लियर हो जाएगा। आईसी मैंने लगा दिया है और अब हम इसको रिसोल्ड करते हैं और दोबारा हम इसको चला कर चेक करेंगे। ये मैंने इसके रिसोल्ड कर दिया है और अब हम इसके कनेक्शन करके आवाज़ देकर चेक करते हैं। तो अब मैंने कनेक्शन करके ये लगा दिया है। तो अब हम इसकी आवाज़ म्यूट ओपन करते हैं। लाहौर डिवीज़न में 622 गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़ में LGA ने। तो ये आप देख सकते हैं अब इसका जो आवाज़ वाला फॉल्ट था हमारा वो क्लियर हो गया है।
तो आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।